Hi students, good morning. This is KD sir from Shivam Education. Today we are going to continue with the chapter Life Processes. Transportation in plants is going to be our today's topic. Right? Now, transportation in plants. Plants mein kya kya cheeze transport hoti hai? Plants mein kya cheeze chahiye? Jaise sabse important aapko pata hoga, pani ki zarurat bahut hoti hai. Right? To pani, वाटर एंड मिनरल्स अगर आप देखो तो सबसे रिचेस्ट सोर्स अगर है तो वो है सॉइल. राइट, सॉइल में ये दोनों चीज पाए जाते हैं. ओके, अगर ये सॉइल में है तो सॉइल के करीब प्लांट्स का कौन सा पार्ट है? वो है रूट. तो रूट क्या करता है? ये वाटर और मिनरल को एब्सॉर्ब करके राइट वो हर जगह पे पहुंचाता है. ये बात हुई हमने वाटर और मिनरल्स की. अब बात करते हैं फूड के बारे में. अब आपको पहले भी पता है कि लीव्स आर कंसीडर्ड टू बी द किचन ऑफ द प्लांट्स ऑफ ट्रीज. राइट, वहां फोटोसिंथेसिस के द्वारा फूड बनाया जाता है. नाउ ये फूड पहुंचाना कैसे? अब लीव्स तो बहुत ऊपर होते हैं और उसे यहाँ रूट तक नीचे आना पड़ेगा, तो अब ये फूड को पहुंचाना कैसे? यस, right, today we are going to study on these two important, what we say, the subject, right, how the water and minerals are transported and how the food and other things are transported. अब हमने देखो दो वर्ड अलग यूज किए, water and minerals के लिए transportation बोला मैंने, लेकिन food and other substances के लिए ट्रांसलोकेशन बोला, वो भी ध्यान रखना होगा. राइट, फॉर दिस टू थिंग टू डिफरेंट वर्ड्स आर टू बी यूज्ड. लेट्स सी, फॉर प्लांट्स द सॉइल इज द नियरेस्ट एंड द रिचेस्ट सोर्स ऑफ रॉ मटेरियल्स लाइक नाइट्रोजन, फास्फोरस एंड अदर मिनरल्स. द एब्जॉर्प्शन ऑफ दीज सब्सटेंसेस दैट अकर्स थ्रू द पार्ट इन कॉन्टेक्ट विद द सॉइल कॉल्ड रूट्स. इन स्मॉल प्लांट्स द डिस्टेंसेस आर वेरी स्मॉल. राइट, तो द डिस्टेंसेस बिटवीन द root and the leaves is very less. So, the water and the food can be exchanged very easily. But this is not possible with the big trees. Right? So, hence a proper system of transportation becomes essential in such situation. Now, plant transport system will move energy stores from the leaves and raw materials from the roots. These two pathways, if you can see, एनर्जी स्टोर फ्रॉम द लीव्स ऊपर से नीचे और मिनरल्स एंड वाटर फ्रॉम द डाउन टू अप. राइट, दिस टू पाथवेज आर कंस्ट्रक्टेड एज इंडिपेंडेंटली ऑर्गेनाइज्ड कंडक्टिंग ट्यूब्स. द टू ट्यूब्स आर द जाइलम एंड द फ्लोएम. द जाइलम मूव्स वाटर एंड मिनरल्स ऑब्टेन फ्रॉम द सॉइल, व्हाइल द फ्लोएम ट्रांसपोर्ट प्रोडक्ट्स ऑफ फोटोसिंथेसिस फ्रॉम लीव्स where they are synthesized or produced to other parts of the plant. Right? Now, you can see this diagram. You can just zoom it out and see how the food, right? The stomata part is given and the root part is given. How they get minerals or water through their pulling energy. Right? Let's see. In xylem, transport of water. In xylem tissue, vessels and tracheids. ये दो याद रखना आपको, वन मार्क में आपको काम आएगा. हाँ स्टूडेंट्स, एक बात याद रखो, मैं जब भी कुछ आपको ये वीडियोस बनाता हूँ, प्लीज कीप अ नोटबुक विथ यू सो दैट व्हेनेवर आई से वन मार्क और इम्पोर्टेंट यू कैन नोट डाउन. राइट, एंड दैट कैन बी वेरी यूजफुल फॉर योर बोर्ड एग्जाम्स एंड फॉर स्कोरिंग मार्क्स. ओके, सो लेट्स कंटिन्यू. इन जाइलम टिश्यू वेसल्स एंड ट्रैकेट्स आर द रूट्स एंड द स्टेम्स एंड द लीव्स आर इंटरकनेक्टेड are interconnected to form a continuous system of water conducting channels. Right? ये सारी चीजें एक दूसरे से interconnected है, so that एक channel बन जाए और पानी और mineral सब जगह तक पहुंचा सके. At the root cell, cells in contact with the soil actively take up the ions. किस तरह root काम करता है देखिए. Root cell, right? The cells contact with the soil actively takes up ions. Ions from the soil. Now, this creates a difference in the concentration of these ions between the root and the soil.
Now, water therefore moves into the root from the soil to eliminate this difference. And this way, there is a steady movement of water into root xylem, creating a column of water that is steadily pushed upward. Okay, I hope you understood. However, this pressure by itself is not enough to move water over the big trees. Right? Now, plants use another strategy to move in the xylem upwards to the highest points of the plant body. How? Let us see. The water which is lost, right? Already आपको याद हो तो transpiration हमने पढ़ा हुआ है through stomata, right? तो बहुत चीजें हैं. The water which is lost through the stomata is replaced by water from the xylem vessels in the leaf, right? अगर आप देखें जो leaves हैं, xylem vessel में पानी नीचे से ऊपर आ रहा है, लेकिन उसे अगर pull करने के लिए कोई energy चाहिए, तो जब stomata से वाटर लूज होता है, स्टोमेटा से वाटर बाहर होता है, वो जगह खाली हो जाती है. वो जगह खाली होते ही तुरंत ज़ाइलम वेसल से पानी वहां पहुंचने की कोशिश करता है. दिस वे द एनर्जी पुलिंग फंक्शन और द पुलिंग कंटीन्यूअसली टेक्स प्लेस. सो द इवेपोरेशन ऑफ वाटर मॉलिक्यूल फ्रॉम द सेल्स ऑफ द लीफ क्रिएट्स अ सक्शन व्हिच पुल्स वाटर फ्रॉम द ज़ाइलम सेल्स ऑफ द रूट. द लॉस ऑफ वाटर इन द फॉर्म ऑफ वेपर from the aerial parts of the plant is known as transpiration. This is definition for transpiration. The loss of water in the form of vapor from the aerial parts of the plant is known as transpiration. Now, transpiration helps in the absorption and upward movement of the water and minerals dissolved in it from roots and to the leaves. It also helps in the temperature regulation. ये दोनों काम के लिए, एक तो water minerals को ले जाने के लिए और सप्लाई करने के लिए काम आता है ट्रांसपिरेशन. दूसरा, इट आल्सो हेल्प्स इन द मेंटेनिंग टेंपरेचर. द इफेक्ट ऑफ रूट प्रेशर इन ट्रांसपोर्ट ऑफ वाटर इज मोर इम्पोर्टेंट एट नाइट. वापस बोल रहा हूँ, द इफेक्ट ऑफ रूट प्रेशर इन ट्रांसपोर्ट ऑफ वाटर इज मोर इम्पोर्टेंट एट नाइट बिकॉज ड्यूरिंग द डे व्हेन द स्टोमेटा आर ओपन द ट्रांसपिरेशन पुल बिकम्स द मेजर ड्राइविंग फोर्स इन द मूवमेंट ऑफ वाटर इन द ज़ाइलम. नाउ लेट्स सी अबाउट द food and other substances, right? The transport of soluble products of photosynthesis is called translocation. Kya bolte hai isko? Translocation. And this occurs in the part of the vascular tissue known as phloem. The phloem also transports amino acids and other substances. Yaad rakho, amino acids and other substances. These amino acids, right, and other substances are delivered to the storage organs of fruits and seeds. कहाँ डिलीवर करते हैं ये बाकी सारी सब्सटेंसेस? रूट्स, फ्रूट्स एंड सीड्स, राइट, एंड अदर ग्रोइंग ऑर्गन्स. द ट्रांसलोकेशन ऑफ फूड एंड अदर सब्सटेंसेस टेक्स प्लेस इन द सीव ट्यूब्स. वहां पे क्या आया था? वेसल्स एंड ट्रैकेट्स. और यहाँ क्या आया? सीव ट्यूब्स. विद द हेल्प ऑफ द एडजेसेंट कंपेनियन सेल्स बोथ इन अपवर्ड एंड डाउनवर्ड डायरेक्शन. सीव ट्यूब्स इस तरह होता है कि ऊपर वाला और नीचे वाले में, राइट, वो जो एक प्रेशर रहता है और इस तरह वो ऊपर और नीचे दोनों तरफ जा सकते हैं. राइट, द ट्रांसलोकेशन इन फ्लोएम इज अचीव्ड बाय यूटिलाइजिंग एनर्जी. मटेरियल्स लाइक सुक्रोज इज ट्रांसपोर्ट टू द फ्लोएम टिश्यू यूजिंग एनर्जी फ्रॉम एटीपी. यहाँ देखिए, यहाँ पे कैसा है कि अगर हमने जब रूट्स का पढ़ा था तभी वहाँ पे एक पुलिंग फोर्स था. देयर वॉज द आयंस वेर सक्ड बाय द रूट सेल्स एंड दिस वे देयर वॉज अ डिफरेंस इन द कॉन्सेंट्रेशन and the water mode inside, right? There was one. And another system was through the transpiration. Now, यहाँ भी कोई energy की requirement थी, right? जो ये सारी चीज़ें को translocation वाला काम कर सके easily. तो यहाँ पे सबसे पहले, right, ये energy supply किया जाता है phloem tissue में. तो it is transferred into the phloem tissue. This increases the osmotic pressure of the tissue, causing water to move into it. देखिए, जब सुक्रोज इज ट्रांसफर्ड इन टू द फ्लोएम टिश्यू देयर रेजेस द डिफरेंस इन द देयर क्रिएट्स द डिफरेंस इन द प्रेशर. तो अब ये प्रेशर को इक्वलाइज करने के लिए जो वाटर है वो अंदर मूव करता है फ्लोएम टिश्यू में. नाउ दिस प्रेशर मूव्स द मटेरियल इन द फ्लोएम टू टिश्यूज विच हैव लेस प्रेशर. दिस अलाउज द फ्लोएम टू मूव मटेरियल अकॉर्डिंग टू द प्लांट्स नीड. एग्जाम्पल ले लेते हैं. इन द स्प्रिंग the sugar stored in the root or stem in the spring season, the sugar stored in the root or stem tissue will be transported in the buds
which need energy to grow. And this way, the translocation in plants and trees takes place. I hope you all understood. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए सो दैट दे गेट द बेनिफिट ऑफ दिस. थैंक यू वेरी मच.